जो पिन है इसको अगर मैं पानी में फेंकता हूँ तो देखें क्या होता है, ये डूब गई पानी में। इसके अगेंस्ट अगर मैं ये कश्ती जो कि बहुत बड़े साइज़ की, इसको मैं पानी में रखता हूँ तो आप देखेंगे कि ये कश्ती डूबेगी नहीं बल्कि तैरना शुरू हो जाएगी। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि कश्ती जो है उसका सरफेस एरिया बड़ा है और पिन का कम है। दो फोर्सेस होती हैं जब कोई चीज़ पानी में जाती है, एक उसका वेट जो उसे डाउनवर्ड लेके जाना चाहता है और दूसरा पानी की उछाल जिसे हम कहते हैं अप थ्रस्ट। अगर अप थ्रस्ट ज़्यादा होता है तो चीज़ तैरती रहती है और अगर अप थ्रस्ट कम होता है तो वो चीज़ डूब जाती है। तो अप थ्रस्ट ज़्यादा था कश्ती के केस में और उसका वेट कम था, इसलिए वो तैर रही है, और जबकि पिन जो है उसका वेट ज़्यादा था, अप थ्रस्ट कम था, उसका सरफेस एरिया कम था, इसलिए वो डूब गई।